नमस्कार दोस्तों, असर सपर चैनल में आपका स्वागत है। और आज मैं आपके सामने अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ MI के 4A फ़ोन का, जिसकी कीमत 5,999 मतलब 6,000 के करीब ही है। और ये स्पेशली अभी तक तो फ़िलहाल अमेज़ोन पे ही मिल रहा है और MI की साइट पे मिल रहा है। तो अभी मैंने इसको मंगाया है, कल परसों मेरे पास में आया है। अब इसको देखते हैं खोल के और आपको दिखाता हूँ। ऊपर से आपको मैं एक बार दिखाना चाहूँगा कि इसमें लेबलिंग दी है, जिसमें एड्रेस लिखा हुआ है जहाँ पे आया है ये, और ये इसके जो वारंटी का इसका बिल है ये। अब बिल मैं आपको खोल के दिखाता हूँ कि कितने का है। एक बार पहले इसको खोलने से पहले आप बिल में देख सकते हैं। ये तो मेरा एड्रेस है, ये GST लगा हुआ है इसमें। अभी ये मंगाया मैंने इसको, देखो आप GST दिख रहा होगा आपको यहाँ पे, ये GST लगा हुआ है। अब GST देख सकते हैं। और इधर देखिए इसकी जो प्राइसिंग है, आपको अगर दिख पा रही हो तो 5998 लिखा हुआ है इसके अंदर। और ये वाला बिल है, अभी अभी मैंने इसको लिया है। और इसके अंदर मैं आपको खोल के दिखाता हूँ इसको। वैसे ये फ़ोन अच्छा है, क्योंकि एक बार ये फ़ोन मैंने पहले भी मंगा रखा है अपने लिए, और उसको मैंने कुछ दिन यूज़ किया था, और ये मैंने अपने ब्रदर के लिए मंगवाया है। रैपर में, पैकिंग में इसमें कुछ और भी कुछ नहीं है, सिर्फ खाली ये फ़ोन ही इसमें पैक करके दिया है। और इसके ऊपर मेड इन इंडिया साफ साफ लिखा हुआ है। इसका मतलब ये है कि आई थिंक ये मेड इन इंडिया जो मोदी जी ने एक अभियान लगा निकाल रखा है, उसी के थ्रू आई थिंक ये बना हुआ होगा। और इस पर देखो साफ साफ दिखा रहा है Redmi 4A डुअल सिम डुअल स्टैंड बाय। और ये 4G है, इसमें एक सिम 4G चलती है और एक 2G चलती है। इसमें सिर्फ एक ही स्लॉट है जिसमें 4G सिम चलती है, और ये हाइब्रिड स्लॉट होता है इसके अंदर एक्चुअली में, जिसमें या तो आप सिम चला सकते हो या फिर उसके अंदर आप मेमोरी कार्ड लगा सकते हो। हल्के यहाँ पे लाइट कलर में लिखा है 4A वाइट बिल्कुल है इसका बॉक्स, और साइड में भी Redmi 4A लिखा हुआ है, इधर भी Redmi 4A, इधर MI की ब्रांडिंग है, और इधर इसके अंदर बार कोड लगा हुआ है। इसमें प्राइसिंग, इसके अंदर जो इन्होंने प्राइसिंग लिखी हुई है, मैन्युफैक्चरिंग आपको मैं पहले बता देता हूँ, अप्रैल 2017 की लिखी हुई है। 2 GB रैम लिखा है, 16 GB इंटरनल लिखा है, और गोल्ड कलर का मैंने ये आपको मंगाया है। तो अब देखते हैं इसको खोल के। प्राइसिंग इसमें मेरे को कहीं पे, एक्चुअली में इसमें प्राइसिंग मुझे अभी दिख नहीं रही है। मैं आपको, अगर दिखेगी तो मैं आपको बताऊंगा। तो चलो हम इसे ओपन करते हैं। इसमें यहाँ पे सील लगी हुई है, और ये एक, चलिए हम इसे खोलते हैं। हम इसे हटा देते हैं यहाँ से। इन्होंने यहाँ पे इस पर टेप से चिपकाया है, जिसपे टेप के ऊपर भी MI की ब्रांडिंग दी हुई है। और हम इसे ओपन करते हैं। देखिए सिर्फ फ़ोन है इसमें सबसे ऊपर, उसके बाद में इसके अंदर पेपर्स हैं, जिसमें मैनुअल लिखी हुई है, यूज़र मैनुअल है, इंग्लिश के अंदर भी है और चाइनीज़ में है। डाटा कार्ड केबल है, C2 टाइप केबल है इसके अंदर, और ये चार्जर है जो 2 एम्पियर का है, आई थिंक 1 एम्पियर का चार्जर है। सिम इजेक्टर पिन है, और बॉक्स में कुछ भी नहीं है। ईयरफोन इसके साथ MI के फ़ोन किसी भी फ़ोन के साथ नहीं आते, ये आपको पता होगा अगर आपने पहले कभी MI का फ़ोन लिया होगा तो, नहीं तो मैं बता ही रहा हूँ आपको। ये इसके ऊपर ही लगा हुआ है इन्होंने सेफ्टी के लिए। अब इसको मैं ऑन करता हूँ, इसमें सिम डालता हूँ। मैंने इसमें सिम डाल दी है और मैं अब इसे ऑन कर रहा हूँ। इसमें सबसे पहले इसमें आई थिंक MIUI इन्होंने इंस्टॉल करके दिया है। पहले MIUI 7 था, और अब लैंग्वेज सेलेक्ट करनी होती है इसमें। और उसके बाद रीजन में मैंने इंडिया सेलेक्ट किया है, और अब ये थोड़ी अपने आप में सेटिंग अप कर रहा है। डाली है मैंने, अब इसमें 2 सिम डाल दिए, और एक वोडाफोन की, एक जियो की। अब जियो की सिम मैंने इसमें डाल के और आगे बढ़ाया है। और अब इसमें मेरे को MIUI मेरा अकाउंट बना हुआ है, तो MIUI अकाउंट में बना के आपको दिखाता हूँ, अगर नहीं बना होगा तो। इसकी सारी इंटरनल सेटिंग मैंने कर ली है, और मैं अब आपको इसकी जो कुछ स्पेसिफिकेशंस है जो इसके अंदर अबाउट फ़ोन में दिखाते हैं, वो मैं आपको बताता हूँ। इसमें डिवाइस नेम इसका Redmi 4 ही है। एंड्रॉयड वर्जन इसमें दे रखा है 6.01, आपको मैं दिखा देता हूँ। लॉलीपॉप है ये, मार्शमैलो, सॉरी लॉलीपॉप नहीं है।
और इसको हम अपडेट करेंगे। अभी इसमें अपडेट भी मांग रहा है ये, तो अपडेट भी इसको करना है। और इसके अंदर रैम 2 GB है। इंटरनल स्पेस इसमें 16 GB दिखा रखी है, पर अवेलेबल 8.31 ही है, क्योंकि और तो सारी इसके इंटरनल यूज़ में ही ख़त्म हो जाती हैं, ऐप्स के अंदर ही ख़त्म हो जाती हैं। और इसके अंदर यहाँ पे सिस्टम ऐप्स का सिस्टम अपडेट का दे रखा है। और यही इस प्रकार ये सारा फ़ोन है। और अगर मैं इसको यूज़ करूँगा तो उसके बाद मैं इसका एक रिव्यू बनाऊँगा, जिसमें पता चलेगा कि कैसा है ये फ़ोन। तो असर सपर चैनल में आपने ये वीडियो देखा, इसके लिए धन्यवाद। और अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं ऐसी वीडियो लेके आता रहता हूँ। धन्यवाद।